Hello students, this is Ajaz sir's Maths Academy and I am Ansar sir. We are studying physics rotational motion chapter number 1. Theek hai? In rotational motion we discussed moment of inertia. Let us now study the physical significance of moment of inertia. Matlab moment of inertia ka matlab kya hota hai ye humko samajhna hai. So today's topic is physical significance of moment of inertia. Physical significance of moment of inertia. What do we mean by physical significance? Mathematical definition तो हमने पढ़ चुके हैं. Significance. We have studied the mathematical definition of moment of inertia. What does the definition say? Moment of inertia is defined as the sum of product of mass of each particle and square of its distance from the axis of rotation. What is the definition? Moment of inertia of a rigid body about a given axis is defined as the sum of product of mass of each particle of the body and square of its distance from the axis of rotation. This is our definition. ठीक है? अब ये तो mathematical definition हो गया. This is mathematical definition. Physical significance का मतलब है कि जिसको मैथ्स नहीं आता होगा मान लो उसको कैसे समझाएंगे हम कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या चीज है. तो लेट अस सी. वैसे मैथ्स आना जरूरी है, फिजिक्स और मैथ्स तो भाई भाई है, फिजिक्स और मैथ्स एक दूसरे से जुड़े हुए हैं. तो लेट अस सी फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है. तो एक टेबल बना लेंगे हम और उसके बाद फिर मैं आपको अलग से इसका मीनिंग समझाता हूँ फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है. ऑन In one column, I will write linear motion. Linear, which is also called translational. Translational. And this is rotational motion. See the similarities. Formula number 1. Formula number 1 hai F is equal to, in linear motion we write force is equal to mass multiplied by linear acceleration. Force is equal to mass into linear acceleration. In rotational motion we write torque is equal to moment of inertia into angular acceleration. Force is equal to mass into linear acceleration. Torque is equal to moment of inertia into angular acceleration. In linear motion we write kinetic energy is equal to half mass into linear velocity square. In rotational motion ke lin. Here we write half I omega square. Half mv square tha. Here we are writing half moment of inertia into square of angular velocity. Number 3. We write linear momentum is equal to mass into linear velocity. Here we write angular momentum is equal to moment of inertia into angular velocity. What is P? Linear momentum. What is L? Angular momentum. So if we compare these formulae, we come to know, comparing these formulae, we come to know that moment of inertia does the same job in rotational motion as is done by
mass in linear motion. Linear motion. That is, if mass is more, we have to apply greater force to produce linear motion. If mass is more, we have to apply greater force to produce linear motion. Similarly, if moment of inertia is more, moment of inertia is more, we have to apply greater torque to produce rotational motion. To produce rotational motion. What does this mean? लीनियर मोशन में अगर इफ देर इज एन ऑब्जेक्ट एंड इफ यू वॉन्ट के वो मोशन में आना चाहिए तो हमको उसको लीनियर मोशन में लाना है तो हमको फोर्स लगाना पड़ेगा. अगर मैं चाहता हूँ कि ये डस्टर ये पेन सीधी लाइन में भाग जाए तो मुझे उस पर फोर्स लगाना पड़ेगा. फोर्स प्रोड्यूसेस लीनियर मोशन. एंड अगर किसी चीज़ को गोल घुमाना है तो उस पर हमको दो फोर्सेज लगाना पड़ता है अपोजिट डायरेक्शन में अलॉन्ग परपेंडिकुलर डिस्टेंस दोनों के बीच में होना चाहिए. And that produces torque. उससे rotational motion produce होता है. So force produces linear motion and torque produces rotational motion. So torque is the cause of rotational motion. Torque is the cause of rotational motion. Just as force is the cause of linear motion. Force लगाए तो कोई भी चीज सीधी line में जाती और torque लगाए तो कोई भी चीज गोल घूमती है. ठीक है. अगर mass ज्यादा रहे तो force भी ज्यादा लगाना पड़ता. उसी तरह किसी चीज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है तो उसको घुमाने के लिए टॉर्क ज्यादा लगाना पड़ेगा. अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है तो कम टॉर्क में भी वो बॉडी घूम जाएगी. टॉर्क यानी गोल घुमाने की ताकत. मतलब टॉर्क इज द फोर्स विच इज रिक्वायर्ड टू रोटेट द बॉडी. लेकिन हम फोर्स वर्ड यूज नहीं करते क्योंकि फोर्स लीनियर मोशन लाता है. फोर्स किसी भी चीज को सीधी लाइन में चलाता है और टॉर्क किसी चीज को गोल घुमाता है. सीधी लाइन में नहीं चलाता, एक ही जगह पर गोल घुमाता है टॉर्क. टॉर्क का काम है रोटेशनल मोशन प्रोड्यूस करना. ठीक है. तो द ग्रेटर द मास ऑफ अ बॉडी the greater will be its tendency to oppose linear motion. Similarly, the moment of inertia of a body the greater will be its tendency to oppose rotational motion. Rotational motion. हिंदी में लिख कर दूं, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा उसको घुमाना उसको गोल घुमाना जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा उसको गोल घुमाना कठिन और अगर वह
फोर्सेस रोकना भी कठिन है। जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा, जिस भी बॉडी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा हो उसको एक तो गोल घुमाना बहुत मुश्किल होता, बहुत ज्यादा टॉर्क लगाएंगे तो वो गोल घूमेगा। जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा रहता है उसको गोल घुमाना मुश्किल होता है, कठिन होता है, उसके लिए ज्यादा टॉर्क लगाना, ज्यादा ताकत लगा के गोल घुमाना पड़ता है। और अगर ऐसी कोई चीज गोल घूम रही हो, ज्यादा मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाली चीज अगर गोल घूम रही हो तो उसको रुकाना भी उतना मुश्किल होता है, क्योंकि उतनी भारी चीज घूम रही है तो उसको एकदम से रुकाना भी मुश्किल होता है। हाँ, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है उसको गोल घुमाने के लिए थोड़ा सा टॉर्क लगा दो गोल घूमने लग जाएंगे, थोड़ा सा हाथ लगा दो रुक जाएंगे, ठीक है। तो जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है उसको गोल घुमाना भी आसान है और रोकना भी आसान है। इसका उल्टा कन्वर्स मैं यहां लिख देता हूं, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम उसको घुमाना भी आसान, उसको गोल घुमाना भी आसान, कम टॉर्क में ही घूम जाएगा, कम टॉर्क लगाने से ही। ठीक है, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम उसको गोल घुमाना भी आसान और अगर वह घूम रहा हो तो उस चीज को रोकना भी आसान, घूमती हुई चीज को रोकना भी आसान। इजी वर्ड्स में एक्सप्लेन किया मैंने कि जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम होगा उसको गोल घुमाना भी आसान है, कम टॉर्क लगाने से घूम जाएगा, और अगर वह घूम रहा हो तो उस घूमती हुई चीज को रोकना भी आसान है, थोड़े से टॉर्क लगाने से वो चीज घूम जाती है, ठीक है। सो व्हाट इज द फिजिकल सिग्निफिकेंस ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया? सो मोमेंट ऑफ इनर्शिया परफॉर्म्स द सेम जॉब, इट परफॉर्म्स द सेम फंक्शन एज इज परफॉर्म बाय मास इन लीनियर मोशन। लीनियर मोशन में जो काम मास करता है, रोटेशनल मोशन में वही काम मोमेंट ऑफ इनर्शिया करता है। यानी लीनियर मोमेंटम, एल यानी एंगुलर मोमेंटम। और सीधी भाषा में अगर मैं बोलूं मोमेंटम का मतलब क्या होता है, तो मोमेंटम का मतलब होता है धक्का मारने की एनर्जी। लीनियर मोमेंटम, अगर मैं सीधी लाइन में भाग रहा और किसी अंकल से भिड़ जाऊं तो अंकल गिरेंगे नहीं, क्योंकि मैं खुद ही हल्का फुल्का हूं, अंकल से भिड़ूंगा तो मैं गिर जाऊंगा, अंकल नहीं गिरेंगे। लेकिन अगर खली तेज दौड़ रहा है फास्ट में और खली अगर जाके अंकल से भिड़ जाए तो अंकल गिर जाएंगे, क्यों मालूम है? क्योंकि खली का मास भी ज्यादा है और खली तेज भी बहुत भागता है, तो खली का मास और वेलोसिटी दोनों ज्यादा है तो खली का मोमेंटम ज्यादा रहेगा, और खली का लीनियर मोमेंटम ज्यादा रहेगा मतलब खली वो अंकल को गिरा देगा। लीनियर मोमेंटम का मतलब क्या होता है? सीधी लाइन में भागती हुई कोई चीज कितने जोर से धक्का मार सकती है उसको बोलते हैं उसका लीनियर मोमेंटम। अब आप मुझे बताओ, राजधानी एक्सप्रेस सीधी लाइन में चल रही है और एक बाइसिकल है, बाजीराव बाइसिकल एक आदमी चला रहा है, तो बाजीराव बाइसिकल में ज्यादा लीनियर मोमेंटम रहेगा या राजधानी चलती हुई राजधानी एक्सप्रेस का ज्यादा लीनियर मोमेंटम रहेगा?
वेरी गुड। राजधानी भागती हुई सीधी लाइन में चलती हुई राजधानी एक्सप्रेस का लीनियर मोमेंटम ज्यादा रहेगा। पूछो क्यों? क्योंकि ट्रेन का मास भी बहुत ज्यादा रहता है, कई लाख किलोग्राम्स रहता है, तो ट्रेन का मास भी ज्यादा और हमको मालूम है ट्रेन भाग भी बहुत ज्यादा सकती है फास्ट, तो फास्ट भागती हुई ट्रेन का लीनियर मोमेंटम बहुत ज्यादा रहेगा। और बाजीराव बाइसिकल, बाइसिकल का मास भी कम और स्पीड भी ज्यादा ज्यादा कितनी होती है उसकी कोई खास वैल्यू नहीं होती है, तो इसीलिए लीनियर सीधी लाइन में चलती हुई साइकिल जितने जोर से टक्कर नहीं मार सकती है, धक्का नहीं मार सकती, जितना जोर से ट्रेन धक्का मार सकती है, तो हम कहते हैं कि ट्रेन का लीनियर मोमेंटम ज्यादा है। बात समझ रहे हो? लीनियर मोमेंटम यानी सीधी लाइन में भागते हुए किसी को धक्का मारने की ताकत, सीधी लाइन में भागते हुए किसी को धक्का मारने की एनर्जी को कहते हैं लीनियर मोमेंटम, कितने जोर के धक्का मार सकते हैं। अगर सीधी लाइन में भाग के आप किसी को बहुत जोर के धक्का मार सकते हैं तो आपका लीनियर मोमेंटम ज्यादा है, लेकिन सीधी लाइन में भाग भाग कर आप किसी को ज्यादा जोर के धक्का नहीं मार सकते तो आपका लीनियर मोमेंटम कम है। बात समझ गए? एल इज एंगुलर मोमेंटम, एंगुलर मोमेंटम यानी गोल घूमते समय आप कितने जोर के धक्का मार सकते हैं। मान लो एक छोटा लड़का है 10 साल का नाबालिग लड़का है और एक लड़की है 9 साल की नाबालिग लड़की है, समझो ऐसे एग्जांपल दे रहा, बिगड़ मत जाना। एक लड़का 10 साल का और एक लड़की 9 साल की, दोनों घर से भाग के शादी कर रहे और यज्ञ चल रहा है, दोनों सात फेरे लेना चाहते हैं, तो लड़का क्या कर रहा है, जल्दी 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 गोल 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 घूम रहा है, सात फेरे ले रहा है, उसके पीछे लड़की भी सात फेरे ले रही है। अब वो लड़का चल रहा है और गोल गोल घूम रहा है यज्ञ के, आग लगी है बीच में, शादी का आपने देखे ना हिंदी मूवीज में, हाँ, तो आग जल रही है बीच में, यज्ञ चल रहा है और लड़का गोल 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 सात फेरे ले रहा है, पीछे लड़की है उसके, तो पहले लड़का गोल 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 चल रहा है, उसके पीछे लड़की आ रही है, तो लड़का क्योंकि लड़के का मास कम है और एक मिनट थोड़ा एग्जाम्पल चेंज कर देता हूँ, एक लड़का है 10 साल का और एक लड़की 9 साल की और उनके घर वालों ने उनका अरेंज मैरिज कराए है, अरेंज मैरिज, ठीक है, एग्जाम्पल थोड़ा अपन चेंज कर लेते, थोड़ा उसको और लॉजिकल बना लेते कि एक लड़का है 10 साल का, पुराने जमाने की बात चल रही है समझो, गांधी जी के जमाने की, एक लड़का है 10 साल का और लड़की है 9 साल की, अब वो 10 साल के लड़के की शादी हो रही है 9 साल की लड़की से और ये अरेंज मैरिज घर वाले करवा के दे रहे, तो क्या होगा, लड़का धीरे धीरे, उसको मालूम है कोई टेंशन की बात नहीं है, लड़के लड़की के पापा ने गांठ बांध दी है कपड़े की, लड़की और लड़के के कपड़े की गांठ बांध दी, इनके जीवन की गांठ बंध गई है, अब वो लड़का धीरे धीरे सात फेरे ले रहा है और लड़की भी धीरे धीरे पैदल पैदल उसके पीछे सात फेरे ले रही है, लड़का लड़की धीरे धीरे सात फेरे ले रहे हैं। अब देखो लड़के का मास क्या है, बहुत कम है और अरेंज मैरिज है, इसलिए लड़का धीरे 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 सात फेरे ले रहा है आराम से, कोई गड़बड़ नहीं है, तो लड़के की वेलोसिटी क्या है, कम है, और लड़के का मास भी क्या है, कम है, क्योंकि वो लड़का है छोटा सा मामूली यानी 10 साल का लड़का है, तो लड़के का मास भी कम और गोल घूमने की उसकी एंगुलर वेलोसिटी भी कम, लड़के का मास भी कम और एंगुलर वेलोसिटी भी कम है, इसीलिए वो लड़का गोल घूमेगा, उस गोल घूमते घूमते सात फेरे लेने के बीच में चौथे फेरे में या किसी नंबर के फेरे में एक मुर्गी आ जाए उसके सामने, पैदल वो जिस रास्ते से वो फेरा ले रहा है वहां मुर्गी आ गई, हेन, H-E-N, हेन, कोमड़ी, कोमड़ी आ गई, तब काय हुई, क्या होगा, फिर वो लड़का फेरे लेते लेते वो मुर्गी को लात मार देगा गलती से, तो मुर्गी को लात मारेगा तो मुर्गी कॉक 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 करते करते वहां से भाग जाएंगे, मुर्गी को कोई चोट नहीं लगी, मुर्गी का कोई नुकसान नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि लड़के का मास भी कम है, गोल घूम रहा है और उसकी एंगुलर वेलोसिटी, गोल घूमने की वेलोसिटी भी कम है, एक्चुअली मास कम है यानी इनडायरेक्टली उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है और एंगुलर वेलोसिटी भी उसकी कम है, तो उसका एंगुलर मोमेंटम कम रहेगा, यानी गोल घूमते समय धक्का मारने की ताकत कम है, मुर्गी को धक्का मारा तो मुर्गी को कोई नुकसान नहीं हुआ, सिर्फ कोको कोको करते हुए भाग गई वहां से। अब दूसरा केस, दूसरा एग्जाम्पल, खली, खली के घरवाले, मान लो ऐसे सच में ऐसा नहीं हुआ, खली ने भाग कर किसी लड़की के साथ शादी करने का प्लान बनाया, एक लड़की है वो भी भारी भरकम है समझो लड़की, वैसे हमको लड़की के एग्जाम्पल से कोई लेना देना नहीं है, मतलब हम तो मोमेंटम एंगुलर मोमेंटम लड़के का ही देख रहे, तो लड़के का एंगुलर मोमेंटम कम था, अब खली है, खली आपको मालूम है इंडियन बॉडी बिल्डर है, रेसलर है, खली की हाइट भी बहुत है, हेल्थ भी बहुत है, वजन भी बहुत ज्यादा है, तो खली एक औरत के साथ भाग गया और भाग के शादी करना चाहता है,
तो जल्दी से वो लड़की को लेकर के, औरत को लेकर, सॉरी वो औरत को लेकर भाग गया खाली, और पंडित जी से कहा, पंडित जी जल्दी जल्दी मेरी शादी करा दीजिए, जल्दी 7 फेरे मारना है मुझे। तो खली क्या कर रहा है, इससे पहले कि पुलिस आ जाए उसको जल्दी जल्दी 7 चक्कर लगाना है। तो खली बहुत फास्ट में गोल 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 घूम रहा है, जल्दी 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 7 फेरे वो 7 मिनट में कंप्लीट कर लेना चाहता है, बहुत जल्दी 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 से। तो क्या हो रहा, खली की गोल घूमने की वेलोसिटी क्या है, ज़्यादा है, एंगुलर वेलोसिटी ज़्यादा है, बहुत फास्ट में घूम रहा है। और खली का मास यानी मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी खली का ज़्यादा है, मास ज़्यादा है मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज़्यादा है और मास कम है, इसका मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है। तो हमेशा नहीं होता ऐसा, बट इस केस में होगा। तो खली का मोमेंट और मतलब खली का मास ज़्यादा है और गोल घूमने की स्पीड भी ज़्यादा है। तो खली गोल घूमते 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 क्या करेगा, बीच में मुर्गी आ गई फिर से, तो वो मुर्गी को गलती से लात मार देगा। जैसे मुर्गी को लात लगेगी है ना, जैसे ही उस हैन को या कोमड़ीला लात लगेगी उसको जैसे ही, तो क्या होगा, वो मुर्गी मर जाएंगी मुर्गी। क्यों, क्योंकि खली का एक तो मास भी बहुत ज़्यादा है और वो गोल घूम रहा, तो उसकी स्पीड भी बहुत ज़्यादा है गोल घूमते समय। तो जिस चीज़ का मास और स्पीड ज़्यादा रहती है सीधी लाइन में चलते समय, हम बोलते हैं उसका लीनियर मोमेंटम ज़्यादा है, सीधी लाइन में चलते हुए धक्का मारने की ताकत ज़्यादा है। और एंगुलर मोमेंटम का मतलब है गोल घूमते हुए धक्का मारने की ताकत ज़्यादा है। ठीक है, अगर मैं सीधी लाइन में चलूँ और किसी से भिड़ जाऊँ तो कोई बोलेगा अरे अंसार सर का लीनियर मोमेंटम तो बहुत कम है, और अगर मैं गोल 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 घूम रहा और मेरे रास्ते में बीच में कोई आकर मैंने उसको टक्कर मार दिया गोल घूमते समय, तो गोल घूमते समय वो क्या बोलेगा, मैं गोल घूम रहा हूँ, और वो क्या बोलेगा दूसरा पर्सन, अरे अंसार सर का एंगुलर मोमेंटम भी बहुत कम है और एजाज सर सीधी लाइन में सीधे सीधे दौड़ते दौड़ते आ रहे और एक अंकल को भिड़ गए और अंकल गिर गए, तो अंकल बोलेगा अरे एजाज सर का लीनियर मोमेंटम बहुत ज़्यादा है और एजाज सर गोल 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 दौड़ रहे, सर्कमफेरेंस बना दी उन्होंने मैथ्स की 2πr और गोल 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 सर्कमफेरेंस पर एजाज सर दौड़ रहे हैं, और दौड़ते दौड़ते बीच में एक अंकल आए, एजाज सर की टक्कर हुई अंकल से, अंकल जाके दूर गिर गए, तो अंकल बोलेंगे अरे बाप रे चाय ला, चाय पिलाओ, बोलेंगे ये एजाज सर का एंगुलर मोमेंटम बहुत ज़्यादा है, गोल घूमते समय बहुत जोर के धक्का मारते हो, तो सीधी लाइन में चलते समय धक्का मारे तो उसको लीनियर मोमेंटम बोलते हैं, गोल घूमते हुए समय हम किसी को धक्का मारते तो हम उसको बोलते हैं एंगुलर मोमेंटम। जब यहाँ नाम आए इसलिए समझा दिया मैंने, हालांकि हमारा उसका एक अलग डेरिवेशन आएगा वो, बट कहीं आपको लगे कि ये सब क्या लिखे सर और यहाँ क्या क्या है समझने में डिफिकल्टी ना हो, इसलिए मैंने शॉर्ट में आपको एंगुलर मोमेंटम और लीनियर मोमेंटम समझा दिया। ठीक है, टॉर्क का मतलब क्या होता है, टॉर्क का मतलब होता है ऐसे दो फोर्सेस जो किसी भी चीज को गोल घुमा सके, टू एंटी पैरेलल फोर्सेस विच आर इक्वल इन मैग्नीट्यूड बट अपोजिट इन डायरेक्शन मेक अ टॉर्क, उसको बोलते हैं टॉर्क, दो फोर्सेज जो किसी भी चीज़ को गोल घुमाने का काम करते हैं। और टॉर्क का फॉर्मूला हम 11th स्टैंडर्ड में लिख चुके हैं, एक्चुअली वो जो दो फोर्सेज बोल रहे हैं कपल ऑफ फोर्सेज बोलते हैं, टॉर्क नियरली उस जैसा है। तो टॉर्क क्या होता है, किसी भी चीज़ को गोल घुमाना है तो उस पर आप फोर्स लगा रहे ऐसा नहीं बोलना, पढ़े लिखे लोग ऐसा नहीं बोलते, किसी चीज को गोल घुमाने के लिए टॉर्क लगाना पड़ता है, एक्चुअली दो फोर्सेस लगाना पड़ता है, एक फोर्स इधर और एक फोर्स इधर, ऑपोजिट डायरेक्शन में दो फोर्सेस लगाते हैं। लेकिन किसी ने पूछा कि गोल घुमाने के लिए आप क्या लगा रहे हो, तो टॉर्क लगा रहे बोलना, किसी ट्रक का नट खोलना है आपको गोल घुमाकर, नट तो या बोल्ट या नट क्या बोलते हैं वो खोलना है, तो आप क्या बोलोगे, मैंने टॉर्क लगाया। ठीक है, बॉटल बिस्लेरी बॉटल है उसका ढक्कन खोलना है तो आप क्या लगाओगे, टॉर्क लगाओगे। किसी भी चीज को गोल घुमाने के लिए जो हम फोर्सेस लगाते हैं उसको बोलते हैं टॉर्क, गोल घुमाने के लिए जो ताकत लगाते हैं हम किसी चीज को, दैट इज कॉल्ड टॉर्क, अंडरस्टूड। तो टॉर्क एक अलग चीज है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक अलग चीज है। सामिया ने मुझे क्वेश्चन पूछा कि सर टॉर्क और मोमेंट ऑफ इनर्शिया में थोड़ा हमको कन्फ्यूजन लग रहा है, तो देखो टॉर्क जिस चीज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है उसको घुमाने के लिए टॉर्क ज्यादा लगाना पड़ेगा, ताकत ज्यादा लगाना पड़ेगा। ठीक है, और जिस चीज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है उसको गोल घुमाने के लिए कम टॉर्क लगाना पड़ेगा, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है उसको घुमाने के लिए ज्यादा टॉर्क लगाना पड़ेगा, और जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है उसको घुमाने के लिए टॉर्क कम लगाना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एक फॉर्मूला ये नोट कर लो थोड़ा 2 मिनट्स में, फिर मैं आगे को पढ़ाता हूँ।
चलो आप इसको रुका करके वीडियो को पॉज करके भी लिख सकते हो, तो मैं ये मिटा देता हूँ। कंपेयरिंग दिस फॉर्मूले वी कम टू नो दैट मोमेंट ऑफ इनर्शिया डज द सेम जॉब इन रोटेशनल मोशन एज इज डन बाय मास इन लीनियर मोशन। दैट इज उसका मतलब क्या है, इफ मास इज मोर वी हैव टू अप्लाई ग्रेटर फोर्स टू प्रोड्यूस लीनियर मोशन। फोर्स लगाने से वैसे भी कौन सा मोशन आता है, लीनियर मोशन आता है। सिमिलरली इफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज मोर वी हैव टू अप्लाई ग्रेटर टॉर्क टू प्रोड्यूस रोटेशनल मोशन। इसका उल्टा भी कर सकते हैं, इफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज लेस वी विल हैव टू अप्लाई लेस टॉर्क टू रोटेट द बॉडी। फॉर एग्जाम्पल अपनी बुक में इसका डायरेक्ट फॉर्मूला दिया, कहां से आया ये डेरिवेशन नहीं है, ठीक है, ये कहां से आया मैं मुझे मालूम है कैसे आया ये, मैं डिराइव करके भी बता सकता हूं, इसका एक डेरिवेशन है लंबा, है ना, लेकिन वो डेरिवेशन हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। वो बेचारे हायर क्लासेस वाले लोग पढ़ते हैं, वो ये फॉर्मूला कहाँ से आया ये हमारे सिलेबस में नहीं है। हालांकि मैं प्रूव करके दे सकता हूँ आपको कि कैसे आया ये फॉर्मूला, लेकिन सिलेबस में नहीं है, इसलिए मैं डायरेक्ट लिखता हूँ कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यानी ये देखो दिस इज अ थिन यूनिफॉर्म रॉड, ये एक थिन यूनिफॉर्म रॉड है, पतली सी एक बांसुरी है, ठीक है, बांसुरी पता है ना बजाने वाली, हाँ, तो ये एक बांसुरी है समझो, और इस बांसुरी में मैंने साइकिल का स्पोक चुभाया, बाइसिकल का स्पोक है वो चुभाया मैंने यहाँ से, और इसमें से होल करके ऐसा निकाल दिया, तो ये क्या है, स्पोक ऑफ अ बाइसिकल, स्पोक ऑफ अ बाइसिकल, ये नीडल बोल दूँ, सुई बोल दूँ, बाइसिकल, और ये क्या है, फ्लूट, F-L-U-T, फ्लूट। इसकी लेंथ कितनी है, यहां से यहां तक इसकी लेंथ है टोटल L। व्हाट इज L? L इज द लेंथ ऑफ फ्लूट या थिन यूनिफॉर्म रॉड। व्हाट इज कैपिटल M? मास ऑफ द फ्लूट, फ्लूट। अब इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना रहेगा, सेंटर से जा रही एक्सिस, कहां से जा रही, दिस इज कॉल्ड एक्सिस ऑफ रोटेशन, स्पोक ऑफ अ बाइसिकल इज बिहेविंग, इज एक्टिंग एज एक्सिस ऑफ रोटेशन, एक्सिस ऑफ रोटेशन, एंड इट इज पासिंग थ्रू द सेंटर ऑफ द रोड, सेंटर ऑफ फ्लूट, बांसुरी के सेंटर से जा रही है, और अब मैं इसको गोल घुमा देता हूँ, ठीक है, मुझे गोल घुमाना है, तो मैं क्या करूँगा, या तो इधर किनारी पर फोर्स लगाऊंगा या इधर, या दोनों तरफ लगा दूंगा, ऐसा गोल घुमा दूंगा, गोल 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 घूमेंगी ये बांसुरी जो है क्या करेंगी, इट विल रोटेट इन हॉरिजॉन्टल प्लेन, ये हॉरिजॉन्टल प्लेन यानी ये जो पेन है ये एक्सिस है समझो, ये मेरी फिंगर एक्सिस है, और मैंने इसको धक्का दिया तो ये ऐसी घूमेंगी गोल गोल, बात समझ में आ रही है, गोल क्यों घूम रही, क्योंकि मैंने इस पर टॉर्क लगाया, टॉर्क लगाया है ना, मैंने दो फोर्सेस लगाया, वैसे एक से भी काम जम जाता है, इधर से मैंने ऐसा किया इसको, इधर से भी पकड़ा, एक हाथ से इधर धक्का मारा, एक हाथ से इधर धक्का मारा, तो ये गोल गोल घूमने लग गई, ऐसी हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल प्लेन में घूम रही है गोल गोल, तो ये एक चीज हो गई है, ठीक है। अब इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, तो उसका फॉर्मूला डायरेक्ट दिया है हमारी बुक में, एम एल स्क्वायर बाय 12। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है, सेंटर से अगर एक्सिस जा रही, तो अगर सेंटर से एक्सिस जा रही तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है एम एल स्क्वायर बाय 12। और अगर इसी रॉड के, इसी बांसुरी के सेम फ्लूट है ये, इसको थिन यूनिफॉर्म बोल रहे, तो एकदम थिन कर देता हूं, दिस पॉइंट इज सी। अब मैंने साइकिल का स्पोक यहां से चुभाया, एक्सिस ऑफ
rotation passing through one end, एक किनारे से एक्सिस ऑफ रोटेशन जा रही है सूर्य के अंदर से, है ना, दिस इज पॉइंट ओ, इसको मैं पॉइंट ओ बोल देता। अब फॉर्मूला क्या है, ये कहां से आया अभी उसका मत सोचो, सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझो, फिर वो सब मैं समझाऊंगा। इट्स माय जॉब टू एक्सप्लेन ईच एंड एवरीथिंग टू यू। मोमेंट ऑफ इनर्शिया, इफ द एक्सिस इज पासिंग थ्रू ओ, व्हाट इज आई सी? मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द रॉड, moment of inertia of the rod if the axis is passing through center is equal to mass multiplied by square of the length divided by 12. अगर axis of rotation O से जा रही, point O से एक किनारी से, या तो इधर के end से भी जा सकती है या तो इधर के end से भी जा सकती है, so axis of rotation is passing through one end point O, तो moment of inertia if the axis is passing through point O will be given by m L square by 3. Which value is greater? कौन सी वैल्यू ग्रेटर है, आई ओ ग्रेटर है या आई सी ग्रेटर है? वी नो आई ओ इज ग्रेटर देन आई सी, आई ओ की वैल्यू ज्यादा क्योंकि यहां डिवाइडेड बाय 3 होंगी, यहां डिवाइडेड बाय 12 है, ये आई सी कम हो जाएगा और आई ओ ज्यादा होगा, देयर It means moment of inertia is less if axis passes through center of mass. And moment of inertia is more if axis passes through one end. Which will require, अब आपसे क्वेश्चन पूछता हूं मैं, which will require more torque, greater torque to produce same angular velocity? इसका भी वही है, आइडेंटिकल रॉड, वी हैव टू प्रोड्यूस सेम एंगुलर वेलोसिटी इन बोथ द आइडेंटिकल रॉड्स। आइडेंटिकल का मतलब हैविंग सेम लेंथ एंड हैविंग सेम मास, आइडेंटिकल यानी दोनों का मास भी सेम है और दोनों का लेंथ भी सेम है, तो दोनों आइडेंटिकल रॉड्स में हमको सेम एंगुलर वेलोसिटी प्रोड्यूस करना है। वी हैव टू प्रोड्यूस सेम एंगुलर वेलोसिटी इन बोथ द आइडेंटिकल रॉड्स विच रॉड विल रिक्वायर ग्रेटर टॉर्क। कौन सी रॉड को ज्यादा ताकत से घुमाना पड़ेगा, टॉर्क यानी गोल घुमाने के लिए लगाई जाने वाली ताकत। किसको गोल घुमाने के लिए लगाई जाने वाली ताकत, किसको ज्यादा टॉर्क लगाना पड़ेगा, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है उसको या जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम है उसको? तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसका ज्यादा है, ये रॉड का ज्यादा है या ये वाली रॉड का ज्यादा है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक्सिस चेंज होने से, एक्सिस की पोजिशन चेंज होने से मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी चेंज हो जाता है, ठीक है।
गोल घूमने की टेंडेंसी अपोजिशन टू रोटेट, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एक मतलब ये भी है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया का मतलब है अपोजिशन टू रोटेट, अपोजिशन टू रोटेट। कौन ज्यादा अपोज करेगा गोल घुमाने के लिए? जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू अपोजिशन टू रोटेट। तो कौन जल्दी नहीं घूमना चाहेगा, किसको ज्यादा ताकत लगाना पड़ेगा, किस पे ज्यादा टॉर्क लगाना पड़ेगा? तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है तो इस पे ज्यादा टॉर्क लगाना पड़ेगा। यहां आंसर क्या लिखेंगे फिर हम? वी विल हैव टू अप्लाई ग्रेटर टॉर्क, वी विल हैव टू अप्लाई ग्रेटर टॉर्क ऑन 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 क्या बोल दो बॉडी टू रॉड टू, इसका नाम है रॉड टू और इसका नाम है रॉड वन। तुमको ज्यादा ताकत के वी विल हैव टू अप्लाई ग्रेटर टॉर्क ऑन रॉड टू, रॉड टू पे ज्यादा ताकत लगाना पड़ेगा उसको घुमाने के लिए, क्योंकि उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा है तो टॉर्क भी ज्यादा लगाना पड़ेगा, ठीक है। अगर दोनों में सेम एंगुलर वेलोसिटी लाना है, सेम एंगुलर एक्सेलरेशन लाना है, तो दोनों में से टॉर्क किसको ज्यादा लगाना पड़ेगा? इसको टॉर्क ज्यादा लगाना पड़ेगा। मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा रहा तो टॉर्क भी ज्यादा लगाना पड़ता है घुमाने के लिए। अंडरस्टूड? तो लेट अस स्टॉप हियर। आई होप कि आपका टॉर्क का और मोमेंट ऑफ इनर्शिया का कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। मैंने स्पेशली ये लेक्चर इसलिए बनाया कि आपको मैं समझा सकूं कि टॉर्क क्या चीज है और मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या चीज है। मोमेंट ऑफ इनर्शिया यानी हेवीनेस, भारीपन, और टॉर्क यानी उसको घुमाने की ताकत, है ना। मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज हेवीनेस टू रोटेट, अपोजिशन टू बी रोटेटेड, अपोजिशन टू रोटेशनल मोशन, अपोजिशन टू रोटेशनल मोशन, अपोजिशन टू रोटेशनल मोशन। जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा वो गोल नहीं घूमना चाहता, जिसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम वो जल्दी गोल घूमना चाहता है। तो ये रॉड जल्दी गोल घूमना चाहती है या ये रॉड जल्दी गोल घूमना चाहती है? तो ये वाली रॉड जल्दी गोल घूमना चाहती है, ये इजीली गोल घूम जाएगी, इसको गोल घुमाना मुश्किल होगा, इसको ज्यादा टॉर्क लगा के घुमाना पड़ेगा तब घूमेंगी ये। क्यों? क्योंकि मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका ज्यादा है। क्यों ज्यादा है? एक्सिस एक साइड से पास हो रही है और एक्सिस की पोजीशन चेंज होने से मोमेंट ऑफ इनर्शिया यानी गोल घूमने की इनकी टेंडेंसी अपोजिशन टू रोटेशनल मोशन चेंज होता है। लेट अस स्टॉप हियर, हैव अ नाइस टाइम। कोई डिफिकल्टी लगे तो व्हाट्सएप पर मुझे आपके क्वेश्चंस भेजो, मुझे बहुत अच्छा लगता है जब स्टूडेंट्स मुझे क्वेश्चंस भेजते हैं, मुझे एनकरेजमेंट मिलता है। आज जब मैंने मैसेज देखा तो मुझे क्वेश्चन दिखाई दिया सामिया का, तो तुरंत मैंने सोचा चलो जल्दी जाके मैं वीडियो लेक्चर बनाता हूँ। आपके जितने क्वेश्चन आते हैं तो मुझे लगता है कि आप लोग बहुत इंटरेस्ट ले रहे हो पढ़ाई में, और जितना आप ज़्यादा इंटरेस्ट लोगे तो आपसे ज़्यादा इंटरेस्ट पढ़ाने में मुझे आता है, क्योंकि फिजिक्स एक बहुत मज़ेदार सब्जेक्ट है, ठीक है। तो हैव अ नाइस टाइम।